أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين طه وياسين سيدنا ومولانا حبيب قلوبنا طبيب نفوسنا غوثنا غياثنا مولانا مولى الثقلين محبوب رب المغربين والمشرقين ولي الدارين إمام القبلتين جد الحسن والحسين بالقاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال إمام عليه الصلاة والسلام من أراد الله به الخير قذف الله في قلبه حب الحسين وحب زيارة الحسين عليه الصلاة والسلام ومن أراد الله به السوء قذف الله في قلبه بغض الحسين وبغض زيارته. عزیزان گرامی اور تمام ناظرین گرامی قدر، یہ 40 امام حسین علیہ الصلاة والسلام کا جو پروگرام ہے اور اس کا جو عنوان ہے، وہ عنوان جو کہ ملحوظ خاطر ہے وہ یہ ہے کہ 40 امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام مقدمہ حضرت حجت صاحب الزمان اجل اللہ تعالی فرجہ الشریف ہے، اور اس بڑے پیمانے پر اس پروگرام کی نشر و اشاعت ہو رہی ہے، اور اس کا مقصد اور اس کا مطلب صرف اور صرف یہ ہے تاکہ لوگوں تک اور پوری دنیا کے کونے کونے میں امام زمان اجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کا نام پہنچے، اور جو لوگ ابھی تک امام زمان اجل اللہ تعالی فرجہ الشریف سے، اپنے وقت کے امام سے نا آشنا ہیں، لا بلد ہیں، نہیں جانتے ہیں، حد الامکان ان کے کانوں تک امام عصر اجل اللہ تعالی فرجہ الشریف یعنی امام مہدی اجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کا اسم گرامی اور اسم مبارک ان کے ذہن اقدس تک پہنچ جائے، چلا جائے. یہ اتنے بڑے پیمانے پر جو 40 امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام کربلا مقدسہ میں ہوتا ہے، سب سے پہلے ذہن میں سوال یہ اٹھتا ہے کہ اس کا فائدہ کیا ہے، اور جو اتنے بڑے پیمانے پر لوگ آج کے اس مصروف زمانے میں کہ جب انسان کے پاس بالکل بھی وقت نہیں ہے، ہر انسان اپنے آپ میں بزی ہو رہا ہے، ہر انسان کے پاس قلیل وقت ہے، اس کے پاس ٹائم نہیں ہے، لیکن ایسی صورت میں بھی انسان اپنے وقت کو، اپنی جابز کو، اپنے کام کو اور اپنی تمام کی تمام مشغولیات کو بالائے طاق پر رکھتے ہوئے سرزمین کربلا پر بڑے انہماک اور بڑے محبت اور بڑے لگاؤ اور بڑے کھچاؤ کے ساتھ چلا آ رہا ہے. اس کا مطلب اور اس کا مقصد کیا ہے؟ اس کا مطلب اور اس کا مقصد یہ ہے کہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام وہ واحد شخصیت ہیں جو ایک مقناطیسی حیثیت رکھتے ہیں. جس طریقے سے مقناطیس اپنے اطراف سے چیزوں کو کھینچ لیتی ہے، اس کا رجحان اپنی طرف کر لیتی ہے، اسی طریقے سے زمین کربلا ہے. زمین کربلا جیسے ہی 40 امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کا دور آتا ہے، وقت آتا ہے، ویسے ہی تمام جہان اسلامی، تمام دنیا سے جہاں جہاں تشیع قائم ہیں، جہاں جہاں امام حسین کے چاہنے والے ہیں، جہاں جہاں امام حسین کے ماننے والے ہیں، ہر وہ شخص
जो अपने दिल में इमाम हुसैन की मोहब्बत को जगाए हुए है वो अपने काम को छोड़ता है, वो अपनी जॉब को छोड़ता है, वो अपने तमाम कामों को छोड़ने के बाद मोहब्बत इमाम हुसैन में करबला की ज़मीन की तरफ सफ़र करने का इरादा करता है। और जब सफ़र करने का इरादा करता है, मैंने शुरू ही में कहा था कि इस सफ़र का, इस अरबईन का, और अरबईन पर जो इंसान मशी करता है, पैदल चलता है, तो इसका फ़ायदा क्या है। इसका सबसे पहला, अगर हम फ़ायदे के एतबार से देखें दुनिया और आखिरत में हमें इसका फ़ायदा क्या मिलने वाला है, तो इसका फ़ायदा सबसे पहला ये है कि हुसूल सनद मोमिन। जब इंसान ज़ियारत अरबईन पर आता है, जब इंसान इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत करने के लिए अरबईन के मौके पर आता है, तो इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम जो हमारे 11वें इमाम हैं, वो फरमाते हैं कि इंसान की 5 अलामत मोमिन की हैं। अलामातुल मोमिन 5, 5 अलामत हैं मोमिन की। वो कौन सी अलामत हैं मौला? तो इमाम अलैहिस्सलाम ने बयान करना शुरू फरमाया, अहदा सलात अहदा 50, 51 रकात नमाज हैं, तख़त्तुम फिल यमीन, दाएं हाथ में अंगूठी का पहनना, ये मोमिन की अलामत है, ताफीरुल जबीन, जबीन पर सजदे का निशान, ये मोमिन की अलामत है, वल जहरो बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वाजिब नमाजों में बुलंद आवाज़ से बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कहना, ये मोमिन की अलामत है। और क्या मोमिन की अलामत है मौला? मौला ने फरमाया, इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, 5वीं अलामत मोमिन की जो है वो क्या है? ज़ियारतल अरबईन, अरबईन की ज़ियारत है। यानी अगर इंसान मुकम्मल मोमिन बनना चाहता है, अगर इंसान ये चाहता है कि मुकम्मल तौर पर सनद मोमिन उसे इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम की रूह से मिल जाए, तो उसे तमाम अरकान अदा करने के साथ साथ ज़ियारत अरबईन अलैहिस्सलाम, ज़ियारत अरबईन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम भी अंजाम देना पड़ेगी। तो सबसे पहला फ़ायदा यह है कि इंसान मुकम्मल मोमिन बन जाता है। और जब मोमिन बन जाता है तो हदीस और रिवायत का जब हम मुतालिया करते हैं तो हमें पता चलता है कि मोमिन की अजमत क्या है, मोमिन की इफ़त क्या है, उसका वक़ार, उसका ओहदा, उसका स्टेटस, उसका मेयार क्या है। जब हदीसों में जाते हैं तो हमें पता चलता है मोमिन की अजमत काबे से भी ज़्यादा बताई जाती है। हुरमतुल मोमिन आज़मु मिन काबा, काबे से भी ज़्यादा मोमिन की हुरमत है। यानी इंसान को ज़ियारत अरबईन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के मौके के, अरबईन के मौके पर ज़ियारत करना, ये इतना उरूज बख्श अमल है कि इंसान को ऐसी मंजिल पर पहुँचा देता है जो काबे की हुरमत से ज़्यादा इसको अजर और सवाब और इसका स्टेटस और इसका मेयार बना देता है। दूसरा फ़ायदा क्या है? दूसरा फ़ायदा यह है कि बहुत ज़्यादा इंसान के नामे आमाल में, नामे आमाल में सवाब की हामिल ये ज़ियारत अरबईन है। यानी अगर कोई शख्स ज़ियारत अरबईन करता है, अगर कोई शख्स इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत पाता है और अरबईन के मौके पर ज़ियारत करता है, तो उसके नामे आमाल इतना ज़्यादा वसी हो जाता है कि इंसान वाकयन जब रोज़ महशर होगा और उसको नामे आमाल लिया जाएगा, तो इंसान ये देखकर हैरान हो जाएगा कि मेरे नामाए आमाल में इतनी नेकियां आई कहाँ से हैं। यही वजह है कि हुसैन इब्ने सुवैर बिन अबी फाख्ता रिवायत नकल करते हैं इमाम से, और वो फरमाते हैं कि जो शख्स अपने घर से ज़ियारत इमाम हुसैन के लिए निकलता है तो उसका सवाब क्या है। सुवैर बिन हुसैन बिन अबी फाख्ता रिवायत नकल करते हैं, मन खराजा मिन मंजिले ही व यूरीदो ज़ियारता कब्रल हुसैन अलैहिस्सलात वस्सलाम व इन काना माशियन कतबल्लाहु लहू बिकुल खुतवतिन हसना व महा अनहु बिकुल खुतवतिन सैया। इमाम फरमाते हैं जो शख्स अपने घर से, अपनी मंजिल से, अपने दयार से, अपने मकान से इस इरादे से निकलता है कि वो ज़ियारत इमाम हुसैन के लिए जाए, वह इनकाना माशियन, और अगर वो पैदल चलता है, अगर वो मशी के ज़रिए से इमाम हुसैन की ज़ियारत पर जाता है, तो अल्लाह वादहु ला शरीक की नज़र में उसका सवाब क्या है? कतब अल्लाहु लहू फी कुल खुतवतिन हसना, अल्लाह उसको हर कदम के बदले में नेकी अता करता है। अब देखिए, जब इंसान मशी करता है तो न जाने कितने कदम वो राह इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम में उठाता है,
हर कदम पर उसको नेकी का सवाब मिलेगा। जितने कदम उठाता जाएगा उसके नामे आमाल में उतनी नेकियां लिखी जाती रहेंगी। वह बेकुल्ल खुतवतिन महान हुसैया, और हर कदम के जैसे जैसे कदम उठाता जाएगा उसकी बुराइयां उससे मैं होती चली जाएंगी, मिटती चली जाएंगी। फिर आगे और क्या उसके लिए फ़ायदा है, और क्या उसके नामे आमाल में लिखा जाएगा। फिर इमाम फरमाते हैं, वह इज़ा सारा हारिल हुसैनी, जब वो हार हुसैनी में पहुँचता है तो कतबहुल्लाहु मिनल मुंतजबीन अलमुसलहीन, अल्लाह वदौला शरीक उसे मुंतजबीन में उसका शुमार करता है, उसका शुमार मुसलहीन में करता है। और जब वो ज़्यारत से फारिग हो जाता है, जब वो इसको तकमील मंजिल तकमील तक पहुँचा देता है, तो रिवायत कहते कतब अल्लाहु लहू मिनल फायजीन, अल्लाह वादौला शरीक उसको फायजीन की सनद देता है कि अब तुम कामयाब हो गए हो, अब तुम फायज हो गए, फायजीन में तुम्हारा शुमार है। फिर उसके बाद क्या होता है, उसके बाद रिवायत फरमाती है उसके बाद जो उसको सवाब मिलने वाला, वाइज़ा इन सरफा इला मंजिल ही, और जब वो शख्स ज़ियारत इमाम हुसैन करने के बाद अपने घर की तरफ ने मंजिल की तरफ पलटने का इरादा करता है, अता हूँ मलक, परवरदिगार आलम उस शख्स के पास एक मलक को, एक फरिश्ते को भेजता है जो उसे बशारत देता है, वो कहता है कि तुम्हें इमाम रसूल इस्लाम सलाम पेश करते हैं, और सलाम पेश करने के बाद कहते हैं इस्तानफल अमल, अपने अमल को फिर दोबारा से शुरू करो, इसलिए कि तुम्हारे जितने गुनाह थे वो ज़ियारत इमाम हुसैन के सबब सब के सब माफ़ फरमा दिए गए। तो ज़ियारत अरबईन का कितना ज़्यादा सवाब है, हर कदम पर नेकी है, हर कदम पर उसकी बुराई का मैव है, उसकी बुराई मिट जाएगी और उसको फायजीन की सनद दी जाएगी। इसके अलावा क्या है, उसको मुसलहीन में लिखा जाएगा, इसके अलावा क्या है, उसको मुंतजबीन में लिखा जाएगा, उसके अलावा क्या है, अल्लाह का रसूल उसको सलाम भेजता है जो ज़ियारत अमीर ज़ियारत जनाब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम करता है, उसके लिए रसूल का सलाम, पूरी दुनिया जिसको सलाम करते हैं वो रसूल है, रसूल जिसको सलाम करता है वो ज़ाहिर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, कितना मर्तबा और कितना ओहदा और कितने बुलंद दर्जात हैं ज़ाहिर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के। ये है इमाम हुसैन के ज़ाहिर की फजीलत। और क्या फजीलत है, जाफ़र बिन रुज़ाज भी ज़ाहिर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की फजीलत को बयान करते हुए फरमाते हैं कि जब इंसान अपने घर से कदम निकालता है, दूसरा फायदा क्या है, दूसरा फायदा यह है कि रोज़े महशर जो शख्स ज़ियारत अरबईन कर, जो शख्स ज़ियारत इमाम हुसैन अंजाम बजा लाएगा, रोज़े महशर अल्लाह उसका मुहाफिज होगा, और जिसका मुहाफिज अल्लाह होता है उसको कोई चीज़ ज़रर नहीं पहुंचा सकती। यही वजह है कि जाफ़र बिन रुज़ाज रिवायत में नकल करते हैं कि जब इंसान, जब एक हुसैन का चाहने वाला अपने घर से निकलता है ज़ियारत इमाम हुसैन करने के लिए, तो जैसे ही वो अपने घर से कदम बाहर निकालता है, घर से कदम बाहर निकालने से लेकर जब तक वो अपने अहलो याल तक वापस नहीं पहुंच जाता, जब तक अपने अहलो याल तक वापस नहीं जाता है तब तक वो खुदा की अमान में रहता है। रिवायत के जुमले हैं, इन्नल्लाह यहफ़ज़ुहु बिनफ़्सिही व अहलिही, परवरदिगार आलम बिनफ़्स नफीस उसकी हिफाजत करता है और उसकी हिफाजत के साथ साथ उसके अहलो अयाल की हिफाजत करता है। कितनी अजीब व गरीब, परवरदिगार आलम के इस बुजुर्ग, इस बरगजीदा तरीन शख्सियत यानी इमाम हुसैन की अजमत और वक़ार है कि अगर कोई इसकी ज़ियारत के लिए आता है तो अल्लाह ख़ुद उसका मुहाफिज बन जाता है। और क्या फजीलत है, और क्या फ़ायदा है। फिर तीसरी रिवायत में मिलता है कि जो शख्स इमाम हुसैन की ज़ियारत के लिए निकलता है तो जब वो अपने घर से पहला कदम निकालता है ज़ियारत इमाम हुसैन के लिए, तब ही से उसको उसके नामे आमाल में ज़ियारत इमाम हुसैन का सवाब मिलने लगता है। और अगर वो इंसान ज़ियारत इमाम हुसैन के सफ़र पर किसी सूरत किसी गर्ज से इस दुनिया से कूच कर जाता है, मर जाता है, तो फरिश्ते उसकी तशरीह जनाजा करते हैं,
फरिश्ते उसके जनाजे में शरीक होते हैं, और अगर बीमार हो जाता है तो फरिश्ते उसके लिए दुआ करते हैं, उसकी शिफायाबी के लिए दुआ करते हैं, और जब मर जाता है तो उस पर नमाज मगफरत पढ़ते हैं। कितना अजीम और कितना अजीमुल मर्तबत है वो ज़ाहिर इमाम हुसैन कि जिसके लिए अल्लाह का रसूल सलाम भेजता है, जिसके लिए अल्लाह खुद रोज़ महशर उसका मुहाफिज हो जाता है, तीसरी चीज़ जिसके लिए फरिश्ते उसकी शिफायाबी के लिए हाथ उठाकर दुआ करते हैं, और अगर वो मर जाए तो उसके लिए दुआए मगफरत करते हैं। जिसके लिए दुआए मगफरत मलाइका करते हों तो वो इंसान दोजख में किसी भी सूरत नहीं जा सकता। अब ये थी फजीलत इमाम हुसैन। अब जो मौजू है इस जिक्र का कि ज़ियारत अरबईन, अरबईन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम मुकद्दमा है ज़ियारत इमाम असर अज्जलल्लाहु ताला फरजहु शरीफ का, वो किस तरीके से है। उसमें पहली निस्बत ये है कि ज़ियारत अरबईन मुअर्रफी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का सबसे बेहतरीन और सबसे अहम तरीन तरीका है। यानी अगर इमाम हुसैन का तारुफ पूरी दुनिया में कराना है और आपको देखना है कि पूरी दुनिया इमाम हुसैन को पहचाने, इमाम हुसैन को जाने, तो उसका सबसे बेहतरीन तरीका ज़ियारत अरबईन है। और ये ऐसी बात नहीं है कि खुद से कह दिया हो, नहीं, बल्कि इमाम ज़माना अज्जल्लाहु ताला फरजहु शरीफ भी जब ज़हूर फरमाएंगे तो ज़हूर फरमाने के बाद सबसे पहला काम जब इमाम ज़माना करेंगे तो वो मुअर्रफी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम करेंगे। इमाम ज़माना अज्जल्लाहु ताला फरजहु शरीफ ज़हूर होने के बाद, ज़ाहिर होने के बाद जब ज़हूर फरमाएंगे तो इमाम ज़माना का भी यही ऐलान होगा, इन्ना अला या अहलल आलम इन्ना जद्दिल हुसैन कतलूहु अच्छाना, अहले आलम मेरे जद हुसैन अलैहिस्सलाम को प्यासा शहीद कर दिया गया, प्यासा कत्ल कर दिया गया। तो मुअर्रफी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम इमाम ज़माना भी करेंगे और हम भी मुअर्रफी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम कर रहे हैं। हम पूरी दुनिया के सामने इमाम हुसैन का वो शाइस्ता चेहरा दिखा रहे हैं, पूरी दुनिया के सामने इमाम हुसैन का इंसानियत का वो चेहरा दिखा रहे हैं कि जिस हुसैन ने इंसानियत को बचाया है, जिस हुसैन ने नमाज को बचाया है, जिस हुसैन ने कुरान को बचाया है, जिस हुसैन ने शरीयत को बचाया है, हम उसका तारुफ पूरी दुनिया के सामने करा रहे हैं। इसलिए कि अगर पूरी दुनिया के सामने हुसैन अलैहिस्सलाम का तारुफ बतरीक़ अहसन हो जाता तो आज कोई मुखालिफ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम दुनिया में ना होता। दूसरा, रब ज़हूर इमाम हुज्जत अज्जल्लाहु ताला फरजहु शरीफ का जो रब्त है वो अरबईन से क्या रब्त है। पहला रब्त मुअर्रफी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम है। दूसरा रब्त क्या है? दूसरा रब्त ये है कि जिस तरीके से हमने रिवायतों में सुना है, चूंकि ये अरबईन इमाम हुसैन मुकद्दमा है ज़हूर इमाम हुज्जत अज्जल्लाहु ताला फरजहु शरीफ का, तो दूसरा रब्त क्या है इस मौजू का? दूसरा रब्त ये है कि जिस तरीके से हमने रिवायात में सुना है और पढ़ा है के ज़हूर इमाम ज़मान अज़ल्लाहु ताला फ़र्ज़ शरीफ के बाद इंसान बज़ल और बख्शिश इतनी ज़्यादा करेगा और इतने ज़्यादा कुशादा दिली से करेगा कि लोग हुकूक़ शरईया लेकर घूमते रहेंगे लेकिन कोई उन्हें लेने वाला नहीं मिलेगा। यानी हालात इतने साजगार हो जाएंगे कि कोई किसी का हक नहीं मारेगा। अगर आपको यही झलक जो नज़र ज़हूर इमाम ज़मान अज़ल्लाहु ताला फ़र्ज़ शरीफ में नज़र आएगी वो देखनी है तो वो झलक आप अरबईन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पर देखिए, आपको देखने में मिल जाएगी। पूरे इराक में इराकीन जो अहले इराक हैं पूरे साल कमाते हैं और पूरे साल कमाने के बाद अरबईन के मौके पर पूरी बख्शिश के साथ, पूरी कुशादा दिली के साथ उनके पास जो कुछ होता है वो सब कुछ इमाम हुसैन की राह में कुर्बान कर देते हैं, इमाम हुसैन के ऊपर खर्च कर देते हैं। आप देखिए करोड़ों का तजम्मो होता है, करोड़ों का मजमा होता है, करोड़ों के मजमे को खाने का इंतज़ाम कराते हैं, पानी पीने का इंतज़ाम कराते हैं, उनकी रिहाइश का इंतज़ाम कराते हैं, यानी बदल करते हैं, खर्च करते हैं। खर्च करने के बाद उसमें लज्जत महसूस करते हैं कि हमने इमाम के लिए किया है। तीसरा रब्त इस मौजू का
कि अरबईन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का ज़हूर इमाम हुज्जत अलैहिस्सलाम से क्या रब्त है। तीसरा रब्त यह है कि याद आवरिए खलीफतुल्लाह अलैहिस्सलाम, अल्लाह के बनाए हुए सच्चे खलीफा की याद आवरी का बेहतरीन मौका और बेहतरीन वक्त अरबईन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम। इसलिए कि हम पूरी दुनिया को ये बताना चाहते हैं कि सन 61 हिजरी में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जो यजीद मलऊन के जरिए से शहीद हो गए थे इस करबला की वादी में, भूखे प्यासे तीन दिन के भूख और प्यास की शिद्दत में जिस हुसैन को, जिस खलीफतुल्लाह को शहीद कर दिया गया था सन 61 हिजरी में, और आज उस शहादत इमाम हुसैन को 1400 साल गुजर गए हैं, लेकिन हमने अब तक इमाम हुसैन को फरामोश नहीं किया है। तीसरा रब अरबईन इमाम हुसैन और जहूर इमाम हुज्जत का क्या है, आज तक हमने इमाम हुसैन को फरामोश नहीं किया। हालांकि इमाम हुसैन जाहिरन सन 61 हिजरी में शहीद हो चुके हैं, लेकिन हमने फरामोश नहीं किया। इमाम हुसैन को 1400 साल से लेकर अब तक फरामोश ना करना, हम पूरी दुनिया को ये ऐलान और ये साबित करा देना चाहते हैं कि जब हम 1400 साल पहले शहीद होने वाले इमाम को फरामोश नहीं कर सकते, तो जो वक्त का इमाम हमारा अब जिंदा है, हम उसको कैसे फरामोश कर सकते हैं। इसका मतलब ये है कि हम हर वक्त अपने इमाम, वक्त के इमाम, इमाम ज़माना जल्लाहु ताला फरजो शरीफ को अपने दिलों में बसाए रखते हैं, और ये हमारा फरीजा भी है, हमारे ऊपर वाजिब है कि हम हर वक्त अपने इमाम की याद अपने जहन में रखें, अपने दिलों में कायम रखें। चौथा रब्त क्या है, चौथा रब्त अरबईन इमाम हुसैन और जहूर इमाम हुज्जत का ये है कि इबादत खुदावंदी पूरे इखलास और पूरे इन्हमाक के साथ। आप मशी जब करते हैं, लोग जो लोग दूर दराज से आते हैं और जो लोग नहीं आ पाते हैं, परवरदिगार आलम बहक़ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम उन्हें अगले साल ज़ाहिरीन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम बनने का शरफ अता फरमा। जो लोग नहीं आते हैं वो देखते हैं टीवी के ज़रिए से, मोबाइल के ज़रिए से, वो देख लेते हैं किस तरीके से इबादत खुदा में खुलूस के साथ ज़ाहिरीन इमाम हुसैन मसरूफ़ हैं। कोई ज़ियारत आशूरा पढ़ता हुआ चला जा रहा है, कोई दुआए तवस्सुल पढ़ता हुआ चला जा रहा है, कोई दुआए नुदबा पढ़ता हुआ चला जा रहा है, कोई कुरान करीम की तिलावत पढ़ता हुआ चला जा रहा है, कोई मातम करता हुआ चला जा रहा है। यानी इखलास के साथ अपने खुदा को याद कर रहा है। जिस तरीके से जहूर इमाम ज़मान में मुखलसाना इबादत खुदा होगी, उसी तरीके से मुखलसाना तौर पर ज़ियारत अरबईन पर इंसान अपने खुदा वंदे आलम की इबादत में पूरे इन्हमाक के साथ मसरूफ़ रहता है, और मसरूफ़ रहने के बाद इबादत खुदावंदी अंजाम देता है। ये चंद नुकात हैं जो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के अरबईन से मखसूस हैं, जो रब्त कायम करते हैं कि ज़हूर इमाम हज़रत हुज्जत अज्जल्लाहु ताला फरजो शरीफ से ज़ियारत अरबईन का ताल्लुक क्या है। यानी ज़ियारत अरबईन हमें इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की मौर्रफ़ी के साथ साथ अपने वक्त के इमाम, इमाम ज़माना की मौर्रफ़ी और उनकी याद और उनकी मार्फत का दर्श देती है, और हमें दर्श देती है कि हम गुनाहों से पाकीज़ा रहें। जिस तरीके से मशी पे इंसान कोई भी गुनाह अंजाम नहीं देता है, गुनाहों से महफूज रहता है, उस ज़हूर इमाम ज़माना जल्लाहु ताला फरजो शरीफ में भी इसी तरीके से गुनाहों से महफूज रहेगा। हम खुदावंद आलम की बारगाह में दुआ करते हैं, परवरदिगार जो लोग इस बार ज़ियारत अरबईन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पर नहीं आ पाएँ, अगले साल उन्हें यह शरफ अता फरमा, और परवरदिगार आलम की बारगाह में दुआ करते हैं कि हमारी इस खलील से इबादत को कबूल फरमा। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। اللهم صل على محمد وعلى محمد।